Hello. So in this lecture, we'll be discussing the Bohr's atomic model. So the first thing, jo humne atomic structure mein discuss kiya tha, that was the discharge tube experiment. So I made the something like a discharge tube here. So there's one more observation in discharge tube, jo us time pe discuss nahi ki thi. The observation is that when this discharge tube experiment is done on a particular gas, as you can see, I've approximately drawn here, there are some colors that are observed. Okay, kuch colors, or I can say some lines are observed. Like, for example, in case of hydrogen, we can see some red color, yellow color, or a blue color. Ek kuch set of colors or lines ya wavelengths dikhai de rahi hai. For different gas, it could be different. You could have ultraviolet waves, or you could have infrared waves. So the observation is, when the discharge tube experiment is done, that there are some waves that are observed. And the observation is that this is fixed, like this is dependent on gas. उसका मतलब ये हुआ कि जब भी मैं अगर मान लो ये हाइड्रोजन के लिए ऑब्जर्व कर रहा है कि जब भी मैं ये एक्सपेरिमेंट हाइड्रोजन के लिए करूँगा, I'll get the same set of colors. चाहे वो कम टेम्परेचर पे करें, ज़्यादा टेम्परेचर पे करें, आज करूँ, अगले साल करूँ, जब भी ये एक्सपेरिमेंट हाइड्रोजन पे परफॉर्म किया जाएगा, यू विल गेट द सेम सेट ऑफ लाइंस. इफ़ आई डू दिस एक्सपेरिमेंट ऑन हीलियम, आई विल गेट सम डिफरेंट लाइंस, बट इफ आई रिपीट द एक्सपेरिमेंट, आई विल गेट दोज वेरी सेम लाइन्स अगेन एंड अगेन फॉर हीलियम. सो हर एक गैस का एक फिक्स सेट ऑफ लाइन्स है, एंड वो कंटिन्यूसली रिपीट होता रहेगा जब तक आप गैस को रिपीट करोगे. सो दिस इज़ समथिंग दैट कुड नॉट बी एक्सप्लेन. मतलब ठीक है, इसमें जो डिस्चार्ज टू में बाकी ऑब्जर्वेशन थी, कैथोड रेज, एनोड रेज, वो हमने एक्सप्लेन कर दिया फ्रॉम एटॉमिक स्ट्रक्चर कि प्रोटॉन है, इलेक्ट्रॉन है, बट दीज रेज और दीज कलर्स कुड नॉट बी एक्सप्लेन फ्रॉम रदरफोर्ड्स मॉडल. एंड देन अगेन द अदर ड्रॉबैक ऑफ रदरफोर्ड्स मॉडल वॉज कि उसमें जो लॉस ऑफ एनर्जी थ्रू इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन था ना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के थ्रू जो लॉस ऑफ एनर्जी था, वो भी एक्सप्लेन नहीं हो रहा था. सो बोर्स मॉडल क्या था? सो बोर्स मॉडल वॉज सिंपल. इट वॉज अ मॉडल विच ट्राइड टू एक्सप्लेन दिस ऑब्जर्वेशन इन द डिस्चार्ज ट्यूब एंड ऑल्सो दैट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन लॉस. सो बोर्स मॉडल का एक सिंपल जो फंडामेंटल पोस्टुलेट था वो ये था कि इलेक्ट्रॉन अराउंड द एटम इज प्रेजेंट इन फिक्स्ड एनर्जी लेवल्स, लाइक फिक्स्ड एनर्जी लेवल्स. ठीक है, electron is present in fixed energy levels. So the concept was of that there's a nucleus, okay, so there exists a nucleus and around the nucleus there are fixed energy levels, like there's energy levels like this, okay. Let me get rid of this, okay, isko hata dete hain aur ye dekhte hain, there are fixed energy levels, like I can say this is E1, E2, E3, E4 एंड सो ऑन. ठीक है, सो ऑन चलता रहेगा. द एनर्जी लेवल्स आर प्रेजेंट विद इन एन एटम एंड इलेक्ट्रॉन कैन बी प्रेजेंट इन एनी ऑफ दीज एनर्जी लेवल्स. एंड द पोस्टुलेट वॉज और दिस इस एनर्जी लेवल का जो कॉन्सेप्ट था वो ये था कि दो चीज़ें हो सकती है. दिस इलेक्ट्रॉन कैन, द फर्स्ट पॉसिबिलिटी इज कि इलेक्ट्रॉन कैन एब्जॉर्ब एनर्जी, राइट, इट कैन एब्जॉर्ब एनर्जी. If it absorbs energy, it will go to a higher energy level. ठीक है, if it absorbs energy, it will go to a higher energy level, या इससे ऊपर वाली energy level में. And the other point is कि it can lose energy, that it's possible for an electron to lose energy. और lose कैसे करेगा energy? वो करेगा in the form of electromagnetic radiation. And whenever it loses energy, it goes to a lower energy level. So if this electron decides to lose energy through electromagnetic radiation, it will go to a lower energy level. It can go here or it could go here, right? So an electron can gain energy. So if it, I'll use the same color. So if it gains energy, it is going to a higher energy level, and if it is losing energy, it can go to a lower energy level. So this was the most important postulate, a postulate of fixed energy levels around the nucleus and electrons being present in this energy level. Or these electrons can absorb energy and go to higher energy levels. They can lose energy and go to lower energy level. तो रदरफोर्ड मॉडल का जो ड्रॉबैक था कि वॉट हैपन्स वेन इलेक्ट्रॉन जो है वो अपनी एनर्जी लूज करेगा, दैट इज टेकन केयर ऑफ हेयर, कि अगर वो एनर्जी लूज करेगा, इट कैन ऑब्वियसली गो टू अ लोअर एनर्जी लेवल. तो दिस वॉज द फर्स्ट पॉइंट. सेकेंड पॉइंट था,
since electron jahan bhi ho, it's going around the nucleus, so there's a sense of rotational motion electron has. To uska tha ki jo angular momentum hota hai, theek hai, so angular momentum, just like linear momentum, angular momentum is the measurement of rotational motion. Iska symbol hota hai L aur ye hota hai mvr. Usne kya kaha tha Bohr's model mein ki jo angular momentum hota hai wo quantized hota hai, matlab it is n times h by 2 pi where n is the energy level, matlab idhar electron ka angular momentum hoga h by 2 pi, idhar hoga 2h by 2 pi, idhar hoga 3h by 2 pi, 4h by 2 pi, so on. So this angular momentum is quantized. Is cheez ka usne proof nahi diya tha, ye cheez usne bas state kar di thi. So with time we'll realize ki ye ek is theory ka drawback bhi hai. Drawback kyun hai? Because there is no proof of this, although surprisingly and very incredibly baad mein realize hua ki ye cheez jo kahi gayi hai ekdam sahi hai. But at this point when this model was given and there was no proof for this. Theek hai, so ab hum isko samajhte hain ki jo Bohr's model mein ye hai ki humne Rutherford ka jo drawback hai uska to we have taken care of, but how does this model explain this fixed color? So let's understand this. Theek hai, to let's try to think that there is an electron. जैसे अगर हम इस इलेक्ट्रॉन की बात करें, देर इज एन इलेक्ट्रॉन हेयर एंड इट इज़ गोइंग टू द सेकेंड एनर्जी लेवल. लाइक इस ट्रांजिशन को देखते हैं तो यहाँ इलेक्ट्रॉन की एनर्जी कितनी है? ई थ्री. अगर वो इलेक्ट्रॉन ई थ्री से ई टू गया तो व्हाट इज द एनर्जी इट विल लूज? ई थ्री माइनस ई टू. लाइक दिस इज द लॉस इन एनर्जी, लाइक डेल्टा ई आई कैन से दिस इज द लॉस इन एनर्जी. एंड हाउ इज द इलेक्ट्रॉन लूजिंग एनर्जी? इन द फॉर्म ऑफ अ वेव लेंथ लैमडा. सो आई कैन से दिस इज इक्वल टू एच सी by lambda, right? किसी भी wave की जो energy है वो तो hc by lambda ना, तो इसकी energy कितनी है? hc by lambda. And this should correspond to what? e3 minus e2. Now, the observation is कि जब भी मैं hydrogen के साथ ये experiment करूँ, every time I'm getting the same wavelength. Like every time I'm getting the same set of wavelengths. So one of those wavelengths could be this. तो हम कह रहे हैं कि ये जो wavelength है, बिकॉज ये कलर चेंज नहीं हो रहा तो मतलब ये लैम्डा भी चेंज नहीं हो रहा, मतलब ये जो वेव लेंथ है ये फिक्स्ड है, राइट? दिस इज फिक्स्ड, दिस वेव लेंथ इज फिक्स्ड. इफ दिस वेव लेंथ इज फिक्स्ड, एच सी तो कॉन्स्टेंट है, आर एच एस फिक्स हो गया तो मतलब एल एच एस फिक्स्ड है, मतलब ये चीज कॉन्स्टेंट है. ठीक है, तो ये समझ आ गया. तो हम कह रहे हैं कि सिंस ये कलर हर बार सेम आ रहा है, हाइड्रोजन की अगर मैं बात करूँ हर बार यही कलर आ रहा है तो मतलब हर बार यही लैम्डा आएगा, तो मतलब हर बार ये सेम वैल्यू आएगी, एक फिक्स्ड वैल्यू आएगी. तो अगेन अगर ये वैल्यू फिक्स्ड है तो ये भी फिक्स्ड है. अब अगर ये फिक्स्ड है तो इसका मतलब एनर्जी लेवल थ्री और एनर्जी लेवल टू जो है वो फिक्स्ड है, वो चेंज नहीं हो रहा. इट इज़ नॉट कंटिन्यूसली चेंजिंग, मतलब आई कैन से हाइपोथेटिकली दिस इज टेन एंड दिस इज फाइव, सो ई थ्री माइनस ई टू इज फाइव. आई कैन नॉट से कि किसी और एटम में ये इलेवन होगा या ये सिक्स होगा, ये इलेवन होगा या ये फोर होगा, बिकॉज एवरी टाइम द आंसर नीड्स टू बी फाइव. मतलब ई थ्री की जो वैल्यू है और जो ई टू की जो वैल्यू है दैट नीड्स टू बी फिक्स, दैट कैन नॉट चेंज, सो दैट दिस रिमेन्स फिक्स. सो द सेम कलर एवरी टाइम मीन्स सेम वेव लेंथ, सेम वेव लेंथ एवरी टाइम मीन्स सेम एनर्जी लॉस, सेम एनर्जी लॉस एवरी टाइम मीन्स दैट ई थ्री एंड ई टू इज सेम फॉर ऑल द एटम्स. दैट इज वॉट मी मीन वेन वी से फिक्स्ड एनर्जी लेवल, की एनर्जी लेवल जो है वो फिक्स्ड है, वो चेंज नहीं हो रही है. एंड द अदर थिंग अबाउट दिस एनर्जी लेवल्स इज दैट दे आर डिस्क्रीट. डिस्क्रीट का मतलब है, देखिए जैसे ई थ्री है और ये ई टू है, हम कह रहे हैं कि इसके बीच में कोई एनर्जी लेवल नहीं है, क्योंकि आप ऐसे सोचिए कि अगर इसके बीच में कोई एनर्जी लेवल है तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ भी आ सकता था, यहाँ से यहाँ भी आ सकता था, यहाँ से यहाँ भी आ सकता था, यहाँ से यहाँ भी आ सकता था. इस सब के कॉरेस्पॉन्डिंग मतलब हर सारी वेव लेंथ्स मिल जाती ना, यहाँ एनर्जी लॉस कम है, यहाँ थोड़ा ज़्यादा है, यहाँ थोड़ा ज़्यादा है, तो सारे एनर्जी लॉस आ जाते हैं इसमें. तो हमको यहाँ बहुत सारी वेव लेंथ्स मिलती ना, लैम्डा वन, लैम्डा टू, लैम्डा थ्री, एक इनफाइनाइट नंबर ऑफ वेव लेंथ्स मिलती, राइट? और वेयर एज हमको जो वेव लेंथ्स मिल रही है वो फिक्स मिल रही है, बस हमको यहाँ लिमिटेड नंबर ऑफ फिक्स्ड वेव लेंथ्स मिल रही है. वो इसलिए पॉसिबल है बिकॉज देर आर लिमिटेड नंबर ऑफ एनर्जी लेवल्स. सिंस देर आर लिमिटेड नंबर ऑफ एनर्जी लेवल्स, सो द एनर्जी लॉसेज आर ऑल्सो लिमिटेड. फ्रॉम ई थ्री एन इलेक्ट्रॉन कैन ओनली गो टू ई टू एंड ई वन, इट डज नॉट हैव इनफाइनाइट ऑप्शन, बिकॉज इफ इट हैड इनफाइनाइट ऑप्शन हेयर देन द वेव लेंथ्स ऑब्जर्व वुड ऑल्सो भी इनफाइनाइट. इफेक्टिवली आपको सारा कलर ना पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम दिखता तो कुछ यहाँ हम डिटेक्ट नहीं कर पाते.
तो बिकॉज हमको बहुत लिमिटेड नंबर ऑफ वेवलेंथ दिख रही है, इसमें बहुत लिमिटेड नंबर ऑफ लाइंस दिख रही है, हम कहते हैं कि एनर्जी लेवल्स भी इसमें लिमिटेड है. सो देर आर फिक्स्ड एनर्जी लेवल्स विच आर डिस्क्रीट, दे आर नॉट कंटिन्यूस एनर्जी लेवल्स. सो दिस इफेक्टिवली दिस एंटायर एक्सप्लेनेशन और डिस्कशन दैट वी हैड पिछले 5-10 मिनट में, दैट इज बोर्स मॉडल. सो आई होप दिस इज क्लियर द कॉन्सेप्ट ऑफ बोर्स मॉडल. तो अगर हम इसको मैथमेटिकली देखें, सो इफेक्टिवली वॉट द मॉडल इज़, कि अगर हम किसी भी ऐसे एटम की बात करें, तो ये ऐसे कुछ, हम इसकी डेरिवेशन में तो नहीं जाएंगे, कुछ ऐसे समझा जा सकता है कि अगर एक न्यूक्लियस है और इसके अराउंड किसी भी एक एनर्जी लेवल की बात करें, ठीक है, एंड ये एक इलेक्ट्रॉन है जिस पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा है, एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, और हमने कहा था ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या है, ये इस जो स्यूडो फोर्स है रोटेशन की वजह से जो लगता है, उसको हम कहते हैं mv² / r के बराबर है, ये उसको बैलेंस करता है. तो अगर हम इसकी इक्वेशन लिखें, तो दिस इज mv² / r इज इक्वल टू द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, कूलम्बिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन. एंड देन द अदर थिंग दैट वी यूज इज दैट mvr इक्वल टू nh/2π. इसकी डिटेल्स में अभी जाने की ज़रूरत नहीं है, वंस वी हैव बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ फोर्सेज एंड कूलम लॉ देन वी गोइंग टू डिटेल्स ऑफ दिस. राइट नाउ हमको बस समझना है कि दिस इज हाउ इट इज़ डिराइव. वी यूज़ द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन टू बी इक्वल टू दिस mv² / r, और हम कह रहे हैं कि एंगुलर मोमेंटम जो है nh/2π के बराबर है. बस ये दो इक्वेशन यूज़ कर रहे हैं, एंड बेस्ड ऑन दिस वॉट वी डू इज वी एंड अप डिराइविंग दिस, वी एंड अप डिराइविंग दिस एक्सप्रेशन विच इज़ समथिंग दैट वी हैव टू लर्न, दैट nth लेवल पर जो एनर्जी है दैट इज -13.6 z² / n² इलेक्ट्रॉन वोल्ट. z इज द एटमिक नंबर एंड n इज द एनर्जी लेवल, वेदर इट इज द फर्स्ट एनर्जी लेवल, सेकेंड एनर्जी लेवल एंड सो ऑन, राइट. एंड द अदर थिंग इज, और कुछ चीज़ें हैं जो हमको पता होनी चाहिए, इस इलेक्ट्रॉन की जो वेलोसिटी है दिस इज प्रोपोर्शनल टू z/n. पूरा फॉर्मूला याद रखने की ज़रूरत नहीं है, वी कैन सिंपली से वेलोसिटी इज प्रोपोर्शनल टू z/n. एंड जो रेडियस ऑफ दिस ऑर्बिट, अगर r की बात करें, ठीक है, वी एन कह देते हैं, रेडियस जो है दैट इज़ प्रोपोर्शनल टू n² / z. तो ये तीन फॉर्मूले हमको याद होने चाहिए, ये तो पूरा फॉर्मूला याद होना चाहिए, इसमें बस ये किसके प्रोपोर्शनल है वो पता होना चाहिए. अब इस डेरिवेशन में एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, हमने बहुत एक सिंपल मॉडल लिया एटम का. इफेक्टिवली एटम में क्या होता है, एटम में देर इज नॉट जस्ट वन इलेक्ट्रॉन, राइट, देर आर मोर इलेक्ट्रॉन्स, देर इज नॉट अ सिंगल इलेक्ट्रॉन, देर आर मेनी अदर इलेक्ट्रॉन्स. एक एटम में काफ़ी सारे इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं, अनलेस हाइड्रोजन एटम हो. तो ये इलेक्ट्रॉन जो है ये भी तो इस पर एक फोर्स ऑफ रिपल्शन लगाएगा ना, क्योंकि ये भी नेगेटिव है और ये भी नेगेटिव है, और ये इलेक्ट्रॉन जो है ये भी इस पर फोर्स ऑफ रिपल्शन लगाएगा, लेकिन हम इस फोर्स को कंसिडर नहीं करते, लाइक वी इग्नोर दिस, राइट, वी इग्नोर द फोर्स ऑफ रिपल्शन. रीजन बींग बिकॉज फिर ये इक्वेशंस बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएंगी एंड वी विल नॉट बी एबल टू डिराइव दीज वैल्यूज. सो एज अ रिजल्ट दिस एंटायर डिस्कशन इज ओनली वैलिड फॉर सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम्स. उसका मतलब दिस बोर्स मॉडल इज ओनली एप्लीकेबल ऑन something like hydrogen atom, it is not applicable on helium, but theoretically I can say it is applicable on helium plus, it is applicable on lithium 2+, or I can say it is applicable on sodium 10+, right. So we can say Bohr's model is only valid on hydrogen or hydrogen like species, right. तो इस पर अगर हम कुछ एग्जाम्पल्स देखें, द काइंड ऑफ क्वेश्चन दैट कैन बी आस्ड, जैसे बेस्ड ऑन दिस फॉर्मूला दैट वी जस्ट सॉ, कि अगर हम इसमें देखें, लाइक यू कैन हैव वेरी सिंपल क्वेश्चन लाइक वॉट इज द एनर्जी लॉस, लाइक वॉट इज द एनर्जी लॉस वेन एन इलेक्ट्रॉन, ठीक है, अगर इलेक्ट्रॉन देखें गोज फ्रॉम फोर्थ एनर्जी लेवल टू फर्स्ट एनर्जी लेवल इन अ हीलियम प्लस आयन, राइट, दिस कुड बी द क्वेश्चन. इसको अगर हम कैलकुलेट करें, वी कैन से एनर्जी इन फोर्थ लेवल इज -13.6 इंटू z² हीलियम के केस में, दैट्स इंटू 2² / 4²
and I can say E1 jo hai, that is minus 13.6 into Z square, that is 2 square by 1 square. And I can say energy loss jo hai, energy loss ki agar baat kare, wo kya ho jayega? 13.6 into 2 square upon 1 by 1 square minus 1 by 4 square. If I calculate this, this is 13.6 into 4 into, you can say, 15 by 16. These many electron volts. Right? So, I hope this is clear. So, I will not calculate this for a reason. So, itna electron volt jo hai, wo loss hua. If I want to calculate this in joules, I can obviously multiply this by 1.6 into 10 raised to power minus 19. Ye multiply karne se, ye cheez jo hai, ye joules mein aa jayegi, theek hai? So, for joules, I need to multiply it by this. So, next question could be, ab dekhiye energy loss hoga kaise? Ye to humne abhi dekh liya ki helium plus mein, agar ye nucleus hai, to hum keh rahe ki iska fourth energy level hai, theek hai? Fourth energy level hai. Electron jo tha, wo yahan tha. Wo fourth se kahan aaya? One pe aaya, idhar aa gaya. तो एनर्जी लॉस का एक ही तरीका है, राइट? हमने एक ही तरीका रिकॉग्नाइज किया एनर्जी लॉस का, वो क्या है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन. तो अगर वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, मतलब इट विल कोरिस्पोंड टू सम लैम्डा. अब सवाल ये भी हो सकता है कि फाइंड दिस लैम्डा. तो हम तो सिंपली कह देंगे, हम कह देंगे कि देखो जो एनर्जी लॉस है, एनर्जी लॉस तो ये 13.6 into 4 into 15 by 16 into 1.6 into 10 raised to power minus 19. ये तो energy loss हो गया. ये energy loss कैसे हो रहा है? इस wavelength के through. तुम कह देंगे ये किसके बराबर है? H C by lambda. Right? H की value कितनी है? H की value तो पता है हमको, 6.6 10 raised to power minus 34. C की value भी पता है, तो lambda भी मिल जाएगा. तो अगर इसको हम झट से solve करें, तो I can say lambda is basically H C 6.634 into 10 raised to power minus 34 into C, that is 3 into 10 raised to power 8, right? This divided by this entire thing, 13.6 into 4 into 15, that is 60 into 1.6 into 10 raised to power minus 19 by 16. So, pehle to ye kar dete hai. This is 10. Ye approximation yaad rakhiye, 6.634 into 3. इसको I can simply say, ठीक है, इसको I will simply remember that this into this is 20, this is 1, this is 3. So effectively you can see that this will become 10 raised to power 9, 10 raised to power 28. So you will have here 10 raised to power I think minus 6. और नीचे कितना आ जाएगा? नीचे आएगा 13.6 into 3. Again, you can take an approximation here. उसको आप 40 लिख दो, right? तो आप इसको ऐसे लिख दो, 1000 divided by 40 into 10 raised to power minus 6. So that implies, I think, if I have done this correctly, this should be 250 or into, sorry, 25 into 10 raised to power minus 9. So this should be 25. नैनोमीटर. सो आई वुड सजेस्ट कि आप ये कैलकुलेशन को वेरीफाई कर लो. आई हैव जस्ट डन दिस ऑरली. सो दिस सीम्स टू बी 25 नैनोमीटर. सो प्लीज कमेंट योर आंसर इफ यू थिंक दैट दिस हैज नॉट बीन डन करेक्टली. बट दिस इज द एप्लीकेशन ऑफ बोर्स मॉडल, वेयर वी सॉ एन इलेक्ट्रॉन डी एक्साइटिंग फ्रॉम एनर्जी लेवल 4 टू एनर्जी लेवल 1. वी कुड कैलकुलेट द एनर्जी लॉस एंड वी कुड कैलकुलेट द वेवलेंथ. सो वी लुक एट मोर क्वेश्चंस ऑन बोर्स मॉडल when we go into more details of this, but this example is enough agar aap Bohr's model ka basic samajhna chahe. But just remember this, that Bohr's model is all about fixed energy levels. It's all about defined stationary energy levels which are not random, which are not changing, because if these energy levels were changing, these observations would change every time we do the experiment, because the observations fixed hai, the energy levels fixed hai. So we look at more examples in our subsequent lectures. So I would request you to understand this in detail, as this is very important. So until next time, goodbye.